हेलो फ्रेंड्स, चटोरी किचन वर्षा में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ गाजर, मूली और हरी मिर्च की अचार। इस अचार की रेसिपी को बनाना बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती और स्वाद बिल्कुल बाहर वाले अचार की होगी। और साथ ही इस अचार को फ्रेंड्स आप 6 महीने से 1 साल तक अच्छे से रख सकते हैं। मैं ऐसी अचार बता रही हूँ जो कि आप लंबे समय तक रख सकते हैं। आप बिना धूप वाली अचार अगर बनाते हैं तो वो बस 1 महीने ही चलेगी। उसकी सेल्फ लाइफ सिर्फ 1 महीने तक की होती है। इस अचार को आप फ्रेंड्स 1 साल तक रख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। ठंड के मौसम में इस गाजर, मूली और हरी मिर्च की अचार ये आपके खाने के स्वाद को बढ़ा देती है। तो इस अचार को बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमें चाहिए मूली, गाजर और हरी मिर्च। इन सबको अच्छे से छील लीजिए, धो लीजिए और इसकी सरफेस सुखा लीजिए। तो देखिए मैंने इसे छील लिया है और धो भी लिया है और अच्छे से इसके सरफेस से पानी सूख चुकी है। तो जब इसकी पानी सूख जाए इन तीनों की, तब इन्हें हमें कट करना है। इन्हें कट करने के लिए फ्रेंड्स आप अपने मनपसंद का कोई एक ही आकार चुन लीजिएगा। या तो अगर छोटी काटते हैं तो छोटी ही सब चीज़ें काटनी है और लंबी काटते हैं तो हर चीज़ लंबी काटनी है। मैं लंबी लंबी काट रही हूँ तो इस तरीके से काट रही हूँ। तो आप सिंपली देख लीजिए, बहुत आसान है इसे काटना। मैंने इसे लंबे लंबे काट लिया है। तो मूली इस तरीके से काट लीजिए, गाजर को भी सेम इसी तरीके से काटेंगे। तो जितनी भी मूली मैंने रखी है इसे लंबे लंबे पहले काट लेती हूँ। तो इस तरीके से आप भी काट लीजिए, बहुत ही जल्दी कट जाती है और बहुत ही ऐसे आसान है काटना। और साथ ही अगर लंबे लंबे काटते हैं तो इसकी लुक भी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो बस इसलिए मैंने लंबा लंबा काट लिया है। आप अपने पसंद के अनुसार काट लें, मगर सब चीज़ें एक ही अनुसार काटें। मूली को काटने के बाद फ्रेंड्स हमें गाजर को कट करना है। तो गाजर भी मैंने सेम काटा है उसी तरीके से जिस तरीके से मूली काटा था। बिल्कुल दोनों का प्रोपोर्शन एक ही रखना है, खासकर गाजर और मूली का। तो इस तरीके से सारे गाजर को कट कर दीजिए, जैसे हमने मूली को काटा है उसी तरीके से सेम। और गाजर को काटने के बाद हमें ले लेना है हरी मिर्च। हरी मिर्च को थोड़े अलग तरीके से काटेंगे। इसे पहले बीच से कट कर दीजिए और बीच से कट करने के बाद इसे हमें लंबाई में काट लेना है, ताकि अचार जो है थोड़ी तीखी बन जाए जब इसके बीज उसमें मिक्स होते हैं। तो इस तरीके से आपको काटना है। इसके बीच से मुंह को चीर के 2 भाग कर दीजिए। इसी तरीके से सारे हरी मिर्च को भी कट कर दीजिए फ्रेंड्स। अब सारी चीज़ें कट करके हम मिलते हैं। तो ये मैंने सारी चीज़ें कट कर ली है फ्रेंड्स। अब इसे कट करने के बाद भी हमें 2 घंटे तक धूप में रखना है। तो ये देखिए मैंने इसे धूप में रख दिया है ताकि इसके सरफेस की पानी जो है थोड़ी सूख जाए। तो इसमें हल्दी भी नहीं मिलाएंगे, बस इसे ऐसे ही 2 घंटे तक धूप में सुखा देंगे। बस 2 घंटे से अच्छे से ये सूख जाती है, इसके सरफेस की पानी सूख जाएगी। तो मैंने इसे 2 घंटे धूप में सुखा दिया है। आप भी सुखा लीजिएगा बिछा के एक कपड़े में। अब चलते हैं मसाला तैयार करते हैं हम अपने अचार का। अचार का मसाला तैयार करने के लिए मैंने कढ़ाई गर्म कर लिया है फ्रेंड्स। और सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ काली राई। काली राई का यूज़ हमें 2 चम्मच करना है फ्रेंड्स, क्योंकि सबसे ज़्यादा मसाले में यही पड़ती है। तो मैंने 2 चम्मच लिया है। बाकी सारे मसालों को मैंने 1-1 चम्मच लिया है। बाकी आपके जो भी फ्लेवर पसंद हो आप वो ले सकते हैं। इसके बाद मैंने डाल दिया 1 चम्मच पीली सरसों। उसके बाद मैंने डाल दिया है सौंफ। सौंफ मैंने 1.5 चम्मच जितना यूज़ किया है, इसकी खुशबू अच्छी लगती है। साथ ही 1 चम्मच धनिया। और अब इसमें डालेगी आधी छोटी चम्मच मेथी। मेथी के दाने थोड़े कड़वे होते हैं इसलिए कम डालेंगे। और 1 चम्मच जीरा। जीरा अगर आपको पसंद ना हो तो आप इसकी भी कर सकते हैं। अब इन मसालों को फ्रेंड्स हमें भूनना है। बस भूनना ज़्यादा नहीं है, गर्म करना है उतना ही। तो जब ये थोड़ी देर बाद गर्म हो जाती है तो अब हम इसमें डाल देते हैं 10 से 15 काली मिर्च। काली मिर्च बिल्कुल ऑप्शनल है डालना, अगर आपको पसंद ना हो तो आप इसकी भी कर सकते हैं। अब इन मसालों को डालने के बाद फ्रेंड्स हमें थोड़ी देर और भूनना है। मसालों में से जब तक थोड़ी हल्की सी खुशबू ना आ जाए तब तक जलाएंगे नहीं, बहुत कम हम इसे भूनेंगे, ताकि मसालों की जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और मसाले अच्छे से सूखे सूखे से बने। तो ये देखिए ये अच्छे से गर्म हो चुकी है और उतनी ही गर्म है जितनी हाथ बर्दाश्त हो जाए। अब इसे एक प्लेट में निकाल दीजिए और इसे ठंडा होने दीजिए। गर्म में नहीं पीसेंगे वरना ये अपनी तेल को छोड़ देगी। अब इसे ठंडा होने के बाद फ्रेंड्स हमें वही कढ़ाई रखना है और उसी गर्म कढ़ाई में हम डाल देंगे 1 कटोरी जितना सरसों का तेल। सरसों के तेल को हमें बहुत ही अच्छे से गर्म करना है, जब तक ये धुएंदार गर्म नहीं हो जाती तब तक। तो तेल बिल्कुल गर्म हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ी से ठंडा होने देंगे जब तक हम अपने मसालों को पीस लेते हैं। तो मसाले भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। एक मिक्सर जार में इसे डाल दीजिए और इसे हमें दरदरा पीस लेना है, फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे। इसे दरदरा पीसने के बाद फ्रेंड्स हमें सरसों के तेल की तरफ चलना है, जो कि थोड़ी ठंडी हो चुकी है। पूरी तरीके से ठंडी नहीं हुई है, बस हल्की गुनगुनी सी हो गई है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देते हैं 1 चम्मच जितना हींग। हींग हमेशा इसी स्टेज पर डालें ताकि सरसों के तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए तेल थोड़ी थोड़ी गुनगुनी थी तो ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है हींग। गर्म तेल में नहीं डालेंगे वरना हींग का जो है टेस्ट पूरा जल जाता है। अब चलिए सारी चीज़ों को हम इसी में मिक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले 2 घंटे सुखाने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है गाजर, मूली और अपने हरी मिर्च। इन तीनों को डाल दीजिए धूप में सुखाने के बाद। पानी का यूज़ कहीं भी नहीं हुए, इससे अचार की शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। और अब इसमें हमने देखिए इस तरीके से दरदरा मसाला पीस लिया था, पाउडर नहीं बनाया था, बस दरदरा ही पीसा था।
अब इस मसाले को भी डाल दीजिए इसमें। जितनी ज़रूरत हो 2 से 3 चम्मच उतना ही मसाला यूज़ करेंगे। बाकी बचे हुए मसाले को आप अगले अचार में यूज़ कर सकते हैं। तो आप करेले, बैगन या भिंडी की भरवा बनाते हैं उसमें इस मसाले का यूज कर लीजिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार फ्लेवर आएगा। अब इसमें डाल देते हैं नमक। नमक थोड़ी ज़्यादा डालेंगे क्योंकि अचार जब बन जाती है तो थोड़ी नमकीन कम हो जाती है। तो 3 से 4 चम्मच नमक मैंने डाल दिया है फ्रेंड्स। 1 चम्मच डालूंगी हल्दी। हल्दी डालने के बाद अब इसमें डालूंगी लाल मिर्च पाउडर। मैंने यूज़ किया है कश्मीरी लाल मिर्च का क्योंकि हरी मिर्च पहले से ही ये बहुत ज़्यादा तीखी हो जाएगी। अब इसमें जाएगी 1 चम्मच अजवाइन, क्रश करके डाल दीजिए। अजवाइन हमेशा कच्चे में ही डालिएगा, उसे भूनिएगा मत। और साथ ही अब इसमें जाएगी कलौंजी। कलौंजी भी छोटी चम्मच से 1 चम्मच, इसे भी क्रश करके डाल दीजिए। सारी चीज़ों को डालने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। तो 1 चम्मच से ही मिक्स कीजिएगा। इस अचार को हाथ से या फिर भींगे हुए चम्मच से मत चलाइएगा वरना ये जल्दी ख़राब हो जाती है। हाथों से और भींगे हुए बर्तन से इसे दूर रखिएगा। तो इसे सबको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इन्हें मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे फ्रेंड्स लहसुन छिले हुए। लहसुन छिले हुए डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं, मगर मैंने थोड़ी सी डाल दी है 1 चम्मच जितना छील के। इससे जो है अचार का टेस्ट बढ़ जाता है। और साथ ही मैंने 1 चम्मच अदरक भी डाला है, इसे भी बारीक काट दीजिए और डाल दीजिए। ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल है डालना, अगर आप पसंद नहीं करते तो नहीं भी डाल सकते हैं। और साथ ही अब इसमें जाएगी 2 चम्मच विनेगर। आप विनेगर की जगह आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। विनेगर से इसकी सेल्फ लाइफ और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये मैंने 2 चम्मच इतना डाल दिया है विनेगर। आप अगर चाहे तो आमचूर पाउडर का 3 से 4 चम्मच इस्तेमाल कर लीजिएगा, उससे भी इसकी टेस्ट बिल्कुल बरकरार रहेगी, खट्टी भी हो जाएगी और इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। बिल्कुल आपकी चॉइस है, दोनों में से कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। बस इसे मिक्स कर दीजिए और कम से कम हमें 3 से 4 दिन इसे धूप में सुखाना है। अगर आप चाहते हैं तो इसके ऊपर से एक कपड़ा डालकर इसे धूप में सुखा दीजिए कम से कम 3 से 4 दिन। तो बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा हर एक दिन। तो 3 से 4 दिन के बाद देखिए फ्रेंड्स मेरी अचार इस तरीके की हो गई है। मैंने इसे 4 दिन धूप लगाया है और 4 दिन में देखिए कि हल्की हल्की सी सॉफ्ट हो गई है और कलर भी अपनी चेंज कर ली है। अगर आप जब तक इसे धूप में रखें, हर एक दिन एक बार 2 बार चला लें ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से मिक्स हो जाए। आपको ये काम डेली करना है। आप चाहे तो आप इसे कपड़े से ढक ढक के भी धूप में रख सकते हैं, मगर धूप ज़रूर लगा दीजिएगा और बीच बीच में इसे धूप लगाते रहिएगा ताकि इसकी सेल्फ लाइफ जो है बढ़ती रहे, ये जल्दी ख़राब नहीं होगी। तो ये देखिए कितनी मज़ेदार अचार बन गई है हमारी। आप इस अचार को पराठे के साथ, रोटी के साथ या फिर चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। इस अचार को बनाना बहुत ही सिंपल है और ठंड के दिनों में आप बैठे बैठे यूँ ही बना सकते हैं। बस आधे घंटे के अंदर ये अचार बनकर तैयार हो जाएगी। और साथ ही आप धूप वाली बनाएंगे तो ये ज़्यादा लंबे टाइम तक चलेगी। तो आप बिना धूप वाली अचार बनाते हैं तो वो बहुत कम टाइम से चलती है, मगर ये अचार थोड़ी लंबी चलती है। और अचार हम जब भी बनाते हैं तो कम से कम 6 महीने सोच के ही बनाते हैं। तो इस अचार को भी बना डालिए आप। सभी को अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई है फ्रेंड्स अचार की, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरीके की और भी सिंपल रेसिपीज़ मैं यूँ ही आप सभी के लिए लाती रहूँगी। तो बस जितने भी अचार थे सबको एक डब्बे में बंद कर दीजिए। अचार को हमेशा कांच के बर्तन में ही रखिएगा, इसकी सेल्फ लाइफ हमेशा बनी रहेगी। तो जितने भी अचार है सबको बंद कर लीजिए कांच के डब्बे में, और जब भी मन करे इसे सूखे चम्मच से निकालिएगा, भींगे हुए चम्मच का यूज़ हम नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आपको अचार का यूज़ करना है। इस अचार को आराम से आप बनाइए और खाइए और महीनों तक रखिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे 1 साल तक रख सकते हैं। तो ये रेसिपी अगर आप सभी को मेरी पसंद आई हो फ्रेंड्स, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही मेरी अचार की इस रेसिपी को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के बीच शेयर कीजिए ताकि सभी लोग इसे बना सकें और अपने खाने का स्वाद जो है बढ़ा सके। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अचार को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल रेसिपीज़ मैं लाती हूँ आप सभी के लिए। आप कम सामान में ही बहुत अच्छी खाना बना सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।